एक माँ हमें सब कुछ सिखा देती है, मगर उसके बिना कैसे जीना है, ये कभी नहीं सिखाती। माँ वो रिश्ता है जो हमारी पहली सांस से पहले ही हमारे लिए जीना शुरू कर देती है। वो हमें हर छोटी बड़ी बात सिखाती है, कब बोलना है, कब चुप रहना है, कैसे गिरकर फिर उठना है, कैसे अपना दर्द छुपाकर दूसरों को हिम्मत देनी है। माँ हमें सब कुछ सिखा देती है, लेकिन खुद के बिना जीने का हुनर नहीं दे पाती। और जब वो चली जाती है तो जिंदगी में एक ऐसा खालीपन भर जाता है जो ना शब्दों से भरता है ना वक्त से। बस रह जाती हैं कुछ यादें, उसकी आवाज, उसकी ममता और वो मुस्कान जो अब सिर्फ दिल में गूंजती है।